तो देखो बच्चों, आज हमने बहुत सारी लकड़ियां काट ली। चलो हम इनको लेकर गांव की ओर चलते हैं। अरे ये क्या बच्चों, रास्ते में तो एक बहुत बड़ा टायर पड़ा हुआ है। ये इतना बड़ा टायर किस चीज का है बच्चों? आइए देखते हैं। अरे ये तो किसी बड़ी गाड़ी का टायर लग रहा है। चलो हम इसको अपनी ट्रॉली में रखते हैं। इन लकड़ियों को यहीं पर उतार देते हैं और हम इस टायर को उठाकर अपनी ट्रॉली में रख लेते हैं बच्चों। अब हम आगे चलते हैं। अरे ये देखो बच्चों, कितनी सुंदर रेड कलर की मिनी गाड़ी है। ये यहाँ मिट्टी में किसने दाब दी बच्चों? चलो हम इसको मिट्टी से बाहर निकालते हैं। अरे बच्चों, ये तो बहुत बुरी तरह दबी हुई है, लेकिन हमने इसको बाहर निकाल लिया। अरे बच्चों ये देखो, ये तो एक बहुत अच्छी मिनी रोबोट गाड़ी है। चलो हम इसको बंद करके अपनी ट्रॉली में रख लेते हैं। और आगे चलते हैं। अरे अरे रुको बच्चों, ये देखो यहाँ तो पीछे भी कुछ दबा हुआ है। अरे बच्चों ये क्या गाड़ी है भाई? चलो मिट्टी हटाकर देखते हैं। अरे बच्चों ये तो एक बहुत बड़ी ट्रेन है। अरे बच्चों कितनी सुंदर ट्रेन है ये देखो, लेकिन इसके कुछ टायर तो इसमें है ही नहीं। वो कहाँ पर है बच्चों? चलो हम उनको भी ढूंढेंगे और इसको उठाकर ट्रॉली में रख लेते हैं बच्चों और आगे की ओर चलते हैं। अरे ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो एक छोटी सी और प्यारी सी गन रखी हुई है। ये गन यहाँ पर किसने रख दी? लगता है ये पुलिस का ट्रक यहाँ पर दबा हुआ है। चलो हम इस गन को उठाकर अपनी ट्रॉली में रख लेते हैं। यहाँ पर बच्चों खोद कर देखते हैं और क्या दबा हुआ है। ये देखो बच्चों, यहाँ तो किसी गाड़ी का बड़ा सा टायर मिला है हमें। लगता है ये वही टायर है जो हमें पहले इसका हिस्सा मिला था। अरे बच्चों, लेकिन ये तो इससे बहुत छोटा है, ये इसका नहीं है बच्चों। अरे ये देखो बच्चों, कितनी सुंदर गाड़ी है। ये लगता है इसको भी यहाँ पर किसी ने मिट्टी में दबा दिया। और ये देखो बच्चों, यहाँ तो पीछे एक ट्रक भी मिट्टी में दबा हुआ है। चलो हम पहले अपनी रोबोट गाड़ी को बाहर निकालते हैं और इसको साफ करके देखेंगे। अरे ये देखो बच्चों, ये तो बहुत खतरनाक रोबोट गाड़ी है, लेकिन देखने में तो ये बहुत सुंदर लग रही है। चलो हम इसको बंद करके अपने ट्रॉली में रख लेते हैं। मगर हमारी ट्रॉली तो बच्चों फुल है। चलो हम इसको अपने छोटे ट्रक में रख लेते हैं। और ये देखो बच्चों, ये तो हमारे छोटे ट्रक में भी आ गई। चलो अब हम अपने ट्रक को निकालते हैं। अरे ये देखो बच्चों, हमारे ट्रक के ऊपर तो एक और गन रखी हुई है। चलो हम इसको भी अपनी ट्रॉली में रख लेते हैं। और ये देखो बच्चों, इसके ऊपर तो एक टायर भी रखा हुआ था, लेकिन इसमें इसका व्हील तो है ही नहीं। वो कहाँ पर है? हम उसको भी ढूंढेंगे बच्चों। लगता है ये उसी टायर का एक हिस्सा है जो हमें सबसे पहले मिला था। और ये देखो, ये उसमें लग भी गया। चलो अब हम इसको वापस से ट्रॉली में रख लेते हैं। ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो एक किसी टायर की
हमको रबड़ भी मिली है, इसको भी रख लेते हैं और इस खतरनाक ट्रक को मिट्टी से बाहर निकालते हैं। अरे बच्चों, ये तो मिट्टी से बाहर निकल ही नहीं रहा, ये तो मिट्टी में बहुत बुरी तरीके से फंसा हुआ है। अरे अरे अरे, ये देखो बच्चों, इसमें कितनी सारी मिट्टी लगी हुई है। चलो हम इस सारी मिट्टी को हटा देते हैं। ट्रक को साफ कर लिया और अब हम कुछ खिलौने अपने ट्रक की मदद से भी लेकर चलेंगे बच्चों, क्योंकि हमारा ट्रैक्टर तो लोड हो चुका है और सारे खिलौनों को लेकर जा चुका है। अब हम बाकी बचे हुए खिलौनों को ट्रक में लोड करके लेके जाएंगे। और ये देखो बच्चों, कितनी सुंदर छोटी मिनी ट्रॉली है। ये किस चीज की ट्रॉली हो सकती है बच्चों, देखते हैं। चलो इसको यहाँ पर रख लेते हैं। अरे बच्चों, ये देखो, ये तो एक बहुत मिनी बस लग रही है। यहाँ पर मिट्टी में किसने फंसा दी। और हम अपनी बस को उठाकर ट्रक में रख लेते हैं और इस छोटी सी ट्रॉली को भी इसमें रख लेते हैं बच्चों और आगे चलते हैं। अरे ये देखो बच्चों, ये तो एक मेट्रो है। ये यहाँ पर मिट्टी में किसने डाल दी। चलो हम इसको भी साफ करके अपने ट्रक में लोड कर लेते हैं और आगे चलते हैं। अरे ये देखो बच्चों, रास्ते में तो हमें हल्क मिल गया और इसने तो अपने हाथ में एक डंडा भी लिया हुआ है। लगता है ये हमारे ट्रक को भी तोड़ देगा। लगता है वो सारे खिलौने मिट्टी में इसी हल्क ने दाबे थे। चलो हम इस हल्क को अपने ट्रक से ठोक देते हैं। और ये ले, ये देखो बच्चों, हमारा ट्रक तो हल्क के ऊपर चढ़ गया और हमारे ट्रक के सारे खिलौने नीचे गिर गए। देखते हैं बच्चों, हल्क को चोट लगी है क्या। अरे ये देखो बच्चों, हल्क तो यहाँ पर उल्टा पड़ा है। चलो बच्चों, अब हम हल्क को उठाकर अपने, लगता है, अरे ये देखो बच्चों, इसकी गाड़ी तो एक रोबोट गाड़ी है। चलो हम इसको भी बंद करके अपने ट्रक पे रख लेते हैं और आगे चलते हैं।